छोटी सी बात बताता चलूँ कि बॉनफायर के दौरान म्यूज़िक बहुत ज़्यादा लाउड था, जिसकी वजह से वॉइस की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी। तो इस वीडियो में आप ज़रा जो वॉइस है उसको थोड़ा इग्नोर करना, क्योंकि म्यूज़िक लाउड की वजह से थोड़ा मसला क्रिएट हो रहा था वॉइस में। भाई जब सीन कुछ इस तरह का कि इधर हमारे कॉलेज में बॉनफायर और जो बॉयज़ हैं वो सारे आए हुए हैं। चेक करें, हम शाहिद भी आया हुआ है, हमजा भी है, अब्बास भी आया है, वो पीछे बैग बना है। तो सीन मैनेजर और पूरे सीन हम दिखाएंगे यहाँ पे। आप फौजी साहब भी आए, चेक करें, सारे बॉयज़ आए हुए हैं, चेक करें। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। यार को बेस नहीं आ रही, जासदी भाई जरा ध्यान कर। बस भाई, हेलो वाले पहुंच जाए नहीं सकते हर तरह से कैमरा के भैया। ये है जो सी इस पे आग लगानी है, ये कुछ 2-3 दफ़ा गिर चुकी है नीचे, और अब ये इसे जोड़ी है, इस बंदे ने जोड़ी है तीसरी दफ़ा। आपको ना फंक्शन के बाद इनाम देंगे हम। हाँ देखिए, अभी तक मरियम पहुंचे नहीं है, इसको पहले ही ठंड लगनी शुरू हो गई। देखिए चीता ठाई पहने हुए, नीचे करें जरा, डंकी लगाने लगा, डंकी नहीं है, चिकड़ी लादी करने लगा है। चीता ठाई पहन के वो भाई एंजॉय कर रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, ये एंजॉय कर रहे हैं जी, फुल एंजॉय कर रहा लड़का। आप एंजॉय कर रहे हैं, आप क्यों नहीं एंजॉय कर रहे? पता नहीं यार, देखिए इसका मुंह बना हुआ है, इसको मसला बना हुआ है। ये ना आपको क्या मसला बना हुआ है? भाईजान नाच नाच के थक गए हैं, नाच नाच के थक गए ये भाईजान फुल नाची है आज, फुल नाची। क्या करें सेल्फी। no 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 प्रिंसिपल साहब हमारे, और ये पहुंच आए हैं कॉलेज। सारे बेटे आप लोग इधर करीब आ जाए। आज के दिन के लिए कोई इंजॉयमेंट करेंगे और आज एंजॉय करेंगे, और इसमें भी पैसा का पीना पी सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं है। आज बस बाहर में गुजारिश की थी कि बाहर ये जी हमारे प्रिंसिपल साहब हैं, फारूक चदर साहब, और इनके साथ अदील साहब मौजूद हैं, वाइस प्रिंसिपल साहब हैं हमारे कॉलेज के, और ये अली वकार साहब हैं, और ये है जी हमारे इस फंक्शन के ऑर्गेनाइज़र प्रोफेसर गुलफाम साहब। फारूक साहब, ये एस्पायर कॉलेज
बीकॉम के बॉयज़ ने कवाली प्रिपेयर की हुई थी, वो भी पेश की हमने। दीवार हिलती नाच पड़ना दिलबर कांप जाता है, अली का नाम सुनकर तो हैबर कांप जाता है। अली नू याद करो, अली नू याद करो, रल के फरियाद करो, अली नू याद करो, रल के फरियाद अली मौला अली दम दम, अली मौला अली मौला अली दम दम, लगन के करो वालिया को दम दम, अली मौला अली मौला अली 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 दम दम, अली दी पहचान अली दी पहचान, अली दी जाना जहां, अली मौला अली मौला अली मौला अली रब दाए शेर सीध दी साथ फूल रहमान अली नबी मायला, अली मौला अली मौला अली मौला अली तेरे गला तेरा अली हासिल करना लदवा अली, अली मौला अली मौला अली मौला अली मौला मौला अली मौला मौला अली बॉयज़ की कवाली के बाद हमारे बड़े रिस्पेक्टेड सर हैं सर गुलफाम, उन्होंने एक सैड सॉन्ग गाया, वो भी चेक करें आप। वो हमसे वफा है, वफा है, क्या बात है। मगर बात करने को जी चाहता है, कोई दिल नहीं है दिल की अदाओं पे मरने को जी चाहता है, वो हमसे वफा है, जो कहना है उनसे कहे भी तो कैसे। रोटी खोल दे। 7 hours later. रोटी खोल दे। One eternity later. रोटी खुल गई शफीक अहमद रोटी खुल गई जी। उस्ताद मुझे भी पकड़ा रहा उस्ताद। ओए दो बड़ी हो, ओए दो बड़ी हो। शफीक भाई, शफीक अंकल, अंकल शफीक प्लीज रोटी दे दे। ये चेक करें जी, ये मिला है हमें आज। चलो चेक करें जी, ये हमें दिया उन्होंने आज खाने के लिए चिकन और रोगनी नान लगे हुए खाने। शायद They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it. मेरी आपको आवाज़ बिल्कुल क्लियर आ रही होगी क्योंकि इस वक्त मैं जिस जगह पे हूँ वहाँ पे यकीनन क्लियर ही आती है आवाज़। तो पूरे ब्लॉग में आपको मेरी आवाज़ क्लियर नहीं आई होगी क्योंकि ज़्यादा शोर था बाहर, और यहाँ पे आपको बिल्कुल क्लियर आवाज़ आ रही होगी। और ये गर्ल्स साइड के वॉशरूम है और बॉयज़ वालों को कैसी है, बॉयज़ वालों को क्या हाल है? वालों की इतनी यहाँ से पानी टपकता है ऐसे ऐसे आते हैं ऐसे। ये देखो ये कैसे आ रहा है, ये गर्ल साइड का
पानी ये गलसर के पानी ये नाइंसाफी है। पानी पानी है ये नाइंसाफी है बहुत ज़्यादा। बहुत ज्यादा नाइंसाफी है। सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाओ और क्या चलो। ऐसा कमाल का ब्लॉग बना रहे हैं जनाब, क्या बात है। जो बॉनफायर का सीन है वो हो चुका है खत्म। बॉनफायर का सीन खत्म हो चुका है और जो आगे की स्टोरी है वो होगी नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और इसे भी दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।